नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है स्पर्श उपचार के हमारे YouTube चैनल में। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी रहती है, गले में खराश रहती है, तो एक छोटी सी होम रेमेडी मैं आपको बता रहा हूँ। मुलेठी पाउडर ले आइए और चाय में उबाल के मुलेठी पाउडर पीजिए या दूध में उबाल के मुलेठी पाउडर का सेवन करिए। इससे कोल्ड कफ दूर होता है। कफ से ज़्यादा मैं कहूँगा जो गले में खराश होती है, इरिटेशन होती है, किसी को गले में एलर्जी है, खांसी बार बार आती है, तो मुलेठी इसमें बहुत ज़्यादा लाभकारी साबित होती है, बहुत ज़्यादा काम करती है। एक बार ये होम रेमेडी इस्तेमाल करके देखिए, आपकी गले की खराश चाहे कितनी पुरानी हो, खांसी आपको कितनी पुरानी क्यों ना हो, उसमें लाभ ज़रूर मिलेगा। मुलेठी पाउडर ले आइए और उसको चाय में उबाल के या दूध में उबाल के उसका सेवन करिए, या एक चम्मच पानी के साथ भी ले सकते हैं। इससे आपके गले की पुराने से पुरानी खराश, खांसी, ये सारी चीज़ें एकदम ऐसे गायब हो जाएंगी जैसे कोई चमत्कार हो गया।